गाइज आपको आज एक फ्री फायर कम्युनिटी की रियलिटी बताऊं। गाइज आपको पता है कि एक छोटे यूट्यूबर अपनी वीडियो को लाइक हाइड करके क्यों रखता है? गाइज क्योंकि यार तुम उसके 2-3 लाइक देखकर उसकी वीडियो कहीं स्किप ना कर दो। गाइज वैसे भी अगर तुम्हारे एक लाइक से किसी का दिन अच्छा हो रहा है ना, कोई खुश हो रहा है ना, तो कर दिया करो यार। वैसे भी सब्सक्राइबर लाइक के पैसे थोड़ी लगते हैं यार।